खांसी में अक्सर लोग पूछते हैं कि स्टीम लें या सिरप। सच ये है कि अगर दोनों सही तरीके से लिए जाएं, तो राहत दोगुनी हो जाती है। स्टीम वास्तव में गले और छाती में जमा बलगम को नरम करती है, हवा की नलियों को खोलती है और सांस लेना आसान बनाती है। इसके साथ आप श्वास अमृत आयुर्वेदिक कफ सिरप भी जरूर लें, ताकि आपको तुरंत राहत मिल सके। श्वास अमृत में मौजूद शहद और मुलेठी गले की जलन शांत करते हैं, जबकि त्रिकटु और कंठकारी बलगम को बाहर निकालते हैं। इसमें मौजूद वासा और तुलसी सांस की नलियों को आराम देते हैं। बस आपको इन दोनों को सही तरीके से लेना है। मसलन, सबसे पहले हल्की स्टीम लें, फिर तय मात्रा में श्वास अमृत लें। इससे दवा अंदर तक बेहतर काम करती है और खांसी जल्दी ठीक होती है। स्टीम और श्वास अमृत देता है खांसी में सही और प्राकृतिक राहत। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे शेयर करना ना भूलें। साथ ही नेचुरल तरीके से सेहत का ख्याल रखने के लिए इस चैनल को फॉलो जरूर करें।